असल वरहत लबरक नाजरीन आज मैं आपके लिए एक अंदर की खबर लेके आया हूँ कि चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज़ इलाही ये दोनों चौधरी बरदरान गिरफ्तारी के खदशे पर अदालत गए नैप के अंदर मौजूद हमदर्दों ने कब्लस वक्त आगाह कर दिया था इन लोगों को वजी अजम की जानिब से चौबीस घंटे में इंक्वायरी कराने की यकीन दहानी पर काफली की रहनुमाओं को एतबार नहीं हरासत में लिए जाने की सूरत में हकुमत से अलग हो जाएंगे नवाज लीग से चौधरी पर भी हकुमत नहीं है। नैब और चौधरी बरदरान के दरमियान लड़ाई आगे बढ़ रही है अगरचा वजी इमरान खान ने नैब की जानब से बीस बरस पुराने केसेस खोलने से मुतल मामले की तहकीकत कराने और चौबीस घंटों में इससे काफ लीग के की क्यादत को आगाह करने का यकीन दिलाया है ताहम जराया का कहना है कि चौधरी बरदरान इस यकीन दहानी पर एतबार करने को तैयार नहीं और दोनों भाइयों का ख्याल है कि वजी के इलम में लाए बगैर इनके खिलाफ यह ये ये कदम नहीं उठाया जा सकता चौधरी बरदरान के करीबी जराया का यह भी कहना है कि अगर नैब की तरफ से चौधरी बरदरान में से किसी एक को भी हरासत में लिया जाता है तो फिर इस सूरत में काफ लीग के रास्ते हकूमत से जुदा हो जाएंगे वाजह रहे कि वफाकी वजीर हाउसिंग एंड वर्क और काफ लीग के रुकन कौमी इसम्बली तारिक बशीर चीमा ने बुध के रोज़ वजी अजम इमरान खान से मुलाकात की थी ये मुलाकात इन उन्होंने चौधरी बरदरान की ख्वाहिश पर की ताकि चेयरमैन नैब के मतवक़ा एक्शन से मतलब काफलीग के तहफा से वजी अजम को आगाह किया जा सके इस मुलाकात के मौके पर वजी अजम ने न सिर्फ चेयरमैन नैब की तरफ से चौधरी बरदरान के खिलाफ कैसेस खोलने के मामले से ला तल्लुक़ किया बल्कि तारक बशीर चीमा को ये यकीन दहानी भी कराई कि वो इस मामले की तहकीकत कराएंगे और फिर 24 घंटे के अंदर इससे काफिली की क्यादत को आगाह भी कर देंगे क्योंकि तारिक बशीर चीमा का इसरार था कि एक इतिहादी पार्टी होने के नाते वजीरम इमरान खान का फर्ज है कि वो ना सिर्फ 20 साल पुराने केसेस को दोबारा खोलने की इंक्वायरी कराएं बल्कि यह भी पता चलाएं कि इस मामले में चेयरमैन नैब के पीछे कौन है वाजह रहे कि इस रिपोर्ट के शाया होने तक वजीर अजम की तरफ से इंक्वायरी के लिए दिए गए 24 घंटे का वक्त वक पूरा हो चुका होगा इस हवाले से जब चौधरी परवेज इलाही के करीबी जाया से इसफार किया गया कि अगर मुकर्र वक्त तक वजी अजम की जानब से कोई तसली बख्श जवाब नहीं मिला तो काफ लीग की आइंदा हमत अमली क्या होगी जराया का कहना है कि अगर वजी खान अपने वादे के मुताबिक इस सारे मामले को हल कराने में अपना किरदार अदा करते हैं तो फिर चेयरमैन नैब के खिलाफ हाईकोर्ट में दायर पटीशन भी ले ली जाएगी और अगर मसला अपनी जगह मौजूद रहता है तो फिर अदालत में कार्रवाई आगे बढ़ाई जाएगी अगर इस केस में चौधरी बरदरान में से किसी एक को भी गिरफ्तार किया जाता है तो फिर काफ लीग के पास हुकूमत से अलहदगी के सिवा कोई ऑप्शन बाकी नहीं रहेगा गुजश्ता बरस पी टी आई हुकूमत और इसकी इतिहादी पार्टी काफ लीग के माबन मुख्तलिफूज पर रंजिशें चली आ रही हैं कबल अजी वजारतों और इख्तियार मामला पर सर्दी गर्मी चलती रही थी ताहम ताल्लुक में असल दरार उस वक्त पड़ी जब जे यू आई फजल रमान के धरने के मौके पर चौधरी परवेज अलाही ने मौलाना फजलान से मुलाकातें की चौधरी परवेज अजाहिरकूमती मुकरान कार के तौर पर फजल रमान से मुलाकातें कर रहे थे ताहम इस दौरान वजीर को यह पहुंचाई जाती रही कि चौधरी परवेज़ अलाही खाना रहमान को सपोर्ट और धरने की हौसला अफजाई कर रहे हैं पी टी आई के अंदरूनी जरा का कहना है ख्याल तब्दील हो चुके हैं और बहुत मुश्किल है कि इन ताल्लुक में पहले जैसी गर्म जोशी पैदा हो दोनों पार्टियों के तलुकात रखने वाले एक सीनियर सियासतदान के बकौल इस वक्त पी टी आई और काफ लीग के दरमियान जबरदस्ती का इतहा चल रहा है जबरदस्ती का वजीराज की खुफगी बर, मसलसल बलकर, बरकरार है और ये मुमकिन नहीं कि चौधरी बरदरान के खिलाफ पुराने केसेज वजीर के इलम में लाए बगैर खोले जाएँ तहम ये चप्लिश मजीद आगे बढ़ती है और बात चौधरी बरदरान की गिरफ्तारी तक पहुँचती है तो फिर काफ लीग के पास हुकूमत से अपने रास्ते अलग करने के सिवा कोई चारा नहीं होगा इस सवाल पर कि इतहाद कराने वालों की रजामंदी के बगैर चौधरी बरदरान चौधरी बरदरान कैसे अपने रास्ते बदल सकते हैं बाखबर सियासतदान का कहना था कि पिछले 30-40 बरस से वो इकतदार की इन ही भूल भलेयों के मुसाफिर हैं उन्होंने कई इतहाद बनते बिगड़ते देखे हैं ये दुरुस्त है कि इतिहाद कराने वालों की मर्जी के बगैर किसी पार्टी की क्यादत का अपने तौर पर फैसला करना मुश्किल होता है ताहम सियासतदानों की बर्दाश्त की भी एक हद होती है बहुत से मामला में किए जाने वाले इनकार के वो ऐनी शाहिद हैं सियासतदानों ने चौधरी परवेज इलाही के इस इंकशाफ का भी हवाला दिया कि किस तरह जनरल परवेज मुशरफ ने इन्हें चौधरी इफ्तिखार के काफिले को डिस्टर्ब करने का हुक्म दिया था ता, लेकिन तमाम तरह दबाव के बावजूद चौधरी परवेज अलाही ने इनकार कर दिया था इसी तरह का एक और वाकया जिक्र करते हुए सियासतदान ने बताया कि मुशरफ के दौर में जब काला बाग डैम की तामीर के हवाले से कैंपेन शुरू की गई तो सिंध हुकूमत को मुशरफ की जानिब से बराहे रास हिदायत की गई थी कि वो भी इस कैंपेन को कामयाब बनाने के लिए अपना किरदार अदा करें इस वक्त सिंध में काफ लीग और उसके इतहादी जमातों की हकूमत थी जिसके वज़र अला अरबाब गुलाम रहीम थे तहम इस हिदायत के बरस सिंध इसम्बली में वजीर समेत मुतद हुकूमती अरकान ने काला बाग डैम के खिलाफ तकरीरें कर दी अगले रोज़ जब सबकी रावलपिंडी में पेशी हो गई थी मशरफ इस मामले पर खासे भरम थे लेकिन जब बाज़ अरकान ने अपने इस्तीफे की पेशकश की तो वो ठंडे पड़ गए के बकौल ये बताने का मकसद यह है कि हर चीज की एक लिमिट होती है तय है कि अगर चौधरी चौधरी बरदरान ने कौ ब्यूरो के चेयरमैन के इख्तियार के गलत इस्तेमाल और अपने खिलाफ बीस साल पुरानी तीन इंक्वायरीज को हाई कोर्ट में चैलेंज किया है अपनी दरखास्तों में काफ लीग के रहनुमाओं ने मौकफ अपनाया दो 2000 में ब्यूरो के चेयरमैन ने कौमी एहतियाब आर्डीनेंस उन्नीस के तहत दरख्वास्त गुजारों के खिलाफ इख्तियार का गलत इस्तेमाल और आमदन से जायद असासों से मतलब इंक्वायरीज की मंजूरी दी ताहम दो हजार सत्रह और दो हजार अठारह में जब इनके हरीफ इकतदार में थे तब नैब के रीजनल बोर्ड और तफ्तीशी अफसरान की जानब से तीनों इंक्वायरीज को बंद करने की तजवीज दी गई इसके बरस मौजूदा चेयरमैन नैब ने इनके खिलाफ ये इंक्वारी दोबारा खोलने की मंजूरी दी है दरखास्त गुजारों के बकौल ये सरासर सियासी इंजीनियरिंग है लिहाजा चेयरमैन नैब की जानिब से दिए गए अहकाम को गैर कानूनी करार दिया जाए इसके जवाब में नैब ने एक बयान जारी किया जिसमें कहा गया कि के इन केसेस पर कोई हतमी फैसला नहीं लिया गया या कोई ऐसा हुक्म नहीं जारी किया गया जिसे अदालत के सामने चैलेंज किया जा सके

की जानिब से चौधरी बरदरान को तलबी का कोई नोटिस भेजा जाता उन्होंने लाहौर हाईकोर्ट से रुजू कर लिया जराया का कहना है कि को काफ लीग और नून लीग के दरमियान पसपर्दा होने वाली कुर्बतों पर भी परेशानी है इससे कबल जब तमाम तर दबाव के बावजूद बतौर स्पीकर पंजाब अम्बली चौधरी परवेज अला ने नैब के हाथों गिरफ्तार हमजा शहबाज के प्रोडक्शन आर्डर निकाले थे तो तब भी पी टी आई की आला क्यादत ने खुफगी का इजहार किया था बहुत सख्त नाराजगी का इजहार भी किया था जराया के बत, मुताबिक हकूमत और काफ लीग के दरमियान हालिया कशीदगी के खात्मे का इहसार वीर अजम की जानब से कराई जाने वाली यकीन दहानी से यक, यकीन दहानी पर अमल दरामद से है अगले चंद रोज़ में इस हवाले से सूरत वाजह हो जाएगी मुझे इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफ़